قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگوں معزز اساتذہ کرام علماء عزام اور دینی ماں اور بہنوں دین اور علم دین کا دنیا میں کوئی بدل نہیں ہے اگر اللہ رب العزت کسی کو آپ کے پورے مالیگاؤں کا مالک بھی بنا دے آپ یقین مانو مانے گا والو اس کا نفع تو آدمی کی موت پر ختم ہو جائے گا لیکن دین کا نفع علم دین کا نفع یہ دائمی نفع ہے اس پر اللہ کے بڑے بڑے وعدے ہیں یہ جتنے دنیا میں جن پر اور آپ اور لوگ سمجھ رہے ہیں اللہ کی قسم یا انہوں نے یہ فنون ہے جس پر اللہ کا کوئی وعدہ نہیں وعدہ تو اللہ نے اپنے دین پر رکھا ہے دین کی محنت پر رکھا ہے علم دین پر رکھا ہے بڑے سعادت مند ہے وہ ماں باپ جن کا اولاد کو اللہ نے اتنا بڑا شرف اس نے بڑے شرف سے نوازا اور وہ طلبہ بڑے خوش قسمت ہیں کہ اللہ رب العزت نے وہ اپنی صفت یہ اللہ کا نور ہے ان کے دلوں کے اندر منتقل فرمایا کل قیامت میں جو ان کو مقام اللہ دے گا ہم تو سوچ ہی نہیں سکتے اندازہ نہیں لگایا جا سکتا یہ حافظ قرآن جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل قیامت میں اس سے کہا جائے گا وہ میرے بندے بڑھتا جا اور جنت کے دردوں پر چلتا جا ابھی ہمارے حافظ قرآن یہ حفاظ صاحب ایک آیت قرآن پاک کی پڑھیں گے اللہ ان کا ایک درجہ بلند کرے گا دوسری پڑھیں گے دوسرا تیسری پڑھیں گے تیسرا اب اندازہ لگاؤ پانے کا والوں قرآن پاک کی کم و بیش 6,666 آیتیں اللہ رب العزت کو کیا درجہ اور کیا مقام عطا کرے گا اور پھر یہی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل قیامت میں اس کے والدین کو اس کے ماں باپ کو جنہوں نے اپنے بچوں کو مکاتب کے حوالے کیا مدارس کے حوالے کیا یہ چاہتے تھے ان کو دین کے فنون بھی سکھلا سکتے تھے لیکن انہوں نے ان کو مدارس کے حوالے کیا اور دنیا برابر بھی رکھی برابر بھی ان کے دنیا کو نہیں سوچا بلکہ آخرت کو سامنے رکھا کہ میرے بچے کا مستقبل میرے بچے کا فیوچر میرے بچے کی آخرت بن جائے انہوں نے یہ قربانی دی کل قیامت میں اللہ ان حفاظ قرآن کے والدین کو ان کے ماں باپ کو نور کا وہ تاج پہنائے گا میرے بزرگ ہمارے گا والوں اللہ کی قسم ساری دنیا مل کر بھی اس تاج کی قیمت ادا نہیں کر سکتی اور یہ نہیں بلکہ اللہ رب العزت ان حفاظ کرام کو قیامت میں وہ درجہ وہ مقام عطا فرمائے گا کہ اللہ ان کو اپنی عدالت میں سفارش کا موقع دے گا اور خاندان کے ایسے احباب جن کے حق میں جہنم کے فیصلے ہو چکے ہوں گے یا پھر قرآن کہنا اے اللہ کہ میری ماں ہے اس نے اپنی محبت کو قربان کر کے مجھے مدرسے کے حوالے کیا اللہ یہ میرا باپ ہے اللہ میرے چچا ہے یہ میرے تایا ہے یہ میرے پھوپا ہے اللہ یہ میرے ماموں ہیں انہوں نے قربانی دی ہے جن کے نتیجے میں آج تو نے مجھے حفاظ کے زمرے میں شامل کیا روایت کے اندر آتا ہے خاندان کے ایسے 10 احباب جن کے حق میں جہنم کے فیصلے ہو چکے ہوں گے یہ حافظ قرآن اپنی وجہ سے اور اپنی سفارش ان کو جنت میں لے کر جائے گا اس وقت میں
इन सरपरस्तों को, इन अल्लाह के बंदों को इसकी कीमत का पता चलेगा। और फिर मेरे बुजुर्गों, दुनिया को अल्लाह हर कस्ब और नाकस को दे देता है, लेकिन दीन और इल्मे दीन अल्लाह हर कस्ब और नाकस को नहीं दिया करता। जैसे अभी हमारे शेख ने, मोतदीन साहब ने, हमारे नालिम साहब ने वो हदीस भी सुना, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने किसी बंदे के साथ खैर का इरादा फरमाता है, जब अल्लाह अपने किसी बंदी को नवाजना चाहता है, जब अल्लाह अपने किसी बंदे को अपने मखसूस खजाने से कुछ देना चाहता है, तो सबसे पहले वो अल्लाह, सबसे पहले वो अल्लाह अपने उस बंदे और बंदी को अपना इल्म दीन अता फरमाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको फसाद और बलागत पर हमत फरमाते, अल्लाह बाप उसको दीन का शोर मरहमत फरमाता है, अल्लाह उसको दीन का सूझबूझ मरहमत फरमाते। अपने जिस बंदे और बंदी के साथ खैर का इरादा फरमाते, वो अल्लाह उसको दीन का शोर और दीन की फिरास और दीन का फहम मरहमत फरमाता है। क्या मतलब बुजुर्गों, दोस्तों, माँ बहनों, वो अल्लाह उसको अपना दीन मरहमत फरमाते, इल्म दीन की दौलत से अल्लाह अपने उस बंदी को मालामाल फरमाता है। इसलिए दुनिया तो हर कस्ब और नाकस को मिल जाती है, लेकिन अल्लाह अपना दीन और इल्म दीन हर ऐरे गहरे नक्तु खैरे को नहीं देता है, बल्कि जब अल्लाह अपने किसी बंदे को नवाजना चाहता है अपने मखसूस खजाने से, बुजुर्गों, जब अल्लाह अपने किसी बंदे को कुछ देना चाहता है, जब अल्लाह अपने अताया के दहाने, अपने दैन के दरवाजे अपने बंदों पर खुलवाना चाहता है, तो फिर वो अल्लाह सबसे पहले उसको अपना दीन मरहमत फरमाते, वो अल्लाह दीन पर चलने की इस्तेदाद और सलाहियत अपने उस बंदे और बंदी को मरहमत फरमाते। मेरे बुजुर्गों, मारे गाँव वालों, अरे दुनिया तो अल्लाह हर कस्ब और नाकस को देता है, चोर उचक्के को, पापी को, जानी को, शराबी को, यहाँ तक के डहरिया किसको कहते हैं, वो अल्लाह का बंदा, वो अल्लाह की बंदी जो किसी खुदा को नहीं मानती, जिसको हम नास्तिक कहते हैं। माँ बहनों, बुजुर्गों, दोस्तों, इतने बड़े पापी को भी अल्लाह बेहतरीन मकान, बेहतरीन साजो सामान, बेहतरीन गाड़ियाँ, बेहतरीन सवारियाँ, अल्लाह दुनिया हर कस्ब और नाकस को देता है, इताअत गुजारों को भी, नाफरमानों को भी, जो अल्लाह के दीन का काम करते हैं, दीन की मेहनत करते हैं, दीन की निस्बत पर जान माल झोंकते, बुजुर्गों, अल्लाह दुनिया उनको भी देता है। और जो दीन और दीन के जिंदगियों में दाखिल करने के रास्तों से अपने दामन को समेट लेता है, अपनी जान बचा लेता है, वो अल्लाह उसको भी दुनिया देता है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की निगाह में ये दुनिया बेहैसियत और बेवजन और बेकीमत है, हमारे गाँव वालों, अल्लाह सबको देता है। और कितनी हमारे इलाके में बुजुर्ग थे, हजरत मौलाना यूनुस साहब पूना वाले रहमतुल्लाह अलैह, दूसरी मरतबा हजरत ने मारे गाँव के दौरे किए, अल्लाह गरीब के रहमत फरमाए, अल्लाह अपने जवार रहमत में जगह अता फरमाए, अल्लाह हजरत के दर्जात को बुलंद फरमाए। अजीब बात फरमाया करते थे कि देखो, दुनिया तो अल्लाह हर कस को नाकस को देता है, और खिचड़ी देता है, फरमाते थे कोट भरून, कितनी पेट भर के, उसको खुद नहीं पता, मैं मालेगांव का, कन्नौर का, सटाना का, इगतपुरी का, मनमार का, नांदगांव का, लेवले का, कितना बड़ा धनी और कितना बड़ा मालदार, उसको खुद नहीं पता होता। अगर फरमाते थे इसकी वजह क्या है, वजह इसकी, बुजुर्गों, मालेगांव वालों, अल्लाह रब्बुल इज्जत की निगाह में ये दुनिया बेहैसियत और बेवजन और बेकीमत है, अल्लाह सबको देता है, अपने मानने वालों को भी देता है और अपने ना मानने वालों को भी देता है। ये कोई अल्लाह का जाब्ता और कानून तो है नहीं, अरे बोले ये हमारा बंदा हमारी बात नहीं सुनता, इसके सामने दीन के तकाजे आते हैं, दीन की मेहनत के तकाजे आते हैं, इल्म दीन के लाइन के इसके सामने तकाजे आते हैं, मदारिस के तकाजे, मकातिब के तकाजे, दीनी लाइन के तकाजे आते, ये अपने दामन को बचा देता है, घास भी नहीं डालता, ये तो बात भी नहीं सुनता हमारी, क्या किया जाए। अरे मेरे फरिश्तों, इसने वो मालेगांव म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है ना, उसके अंदर एक टेंडर दाखिल किया है, आजकल हाईवे के काम, पुलों के, ब्रिजेस के काम तेजी से चल रहे हैं ना, डैमेज लाइन के काम, बोले ऐ मेरे परिश्रो, इसका करोड़ों को वो टेंडर है, लेकिन हम इसका टेंडर पास नहीं होने देंगे, क्यों, ये तो हमारे दिन के काम में ताऊ नहीं करता, ना इसकी जान लगती है, ना इसका माल लगता है, ये अपने आप को बचाता है, ये वो है जो मस्जिद से करीब होकर भी मस्जिद में नहीं आता हमारे मुनादी की आवाज़ को सुनकर, हम इसका टेंडर पास नहीं होने देंगे। इसने मालेगांव बाईपास पर एक फार्म हाउस बनाने का प्लान किया है, पर मेरे परिश्रम इसका फार्म हाउस बनने नहीं देंगे। मेरे बुजुर्गों, ये कोई जाब्ता और कानून नहीं, अल्लाह का अड्डा दुनिया सबको देता है, अपने मानने वालों को भी और अपने ना मानने वालों को भी, अल्लाह दुनिया नेकों कारों को भी देता है और भटके हुए को भी देता है।
इसलिए कि दुनिया में अल्लाह की निगाह में बेहैसियत और बेवजन और बेकीमत अल्लाह सबको देता है, कोई तख्सीस नहीं है इसकी। उधर पांच लहसन फरमाते हैं, अगर इस दुनिया की कीमत अल्लाह की निगाह में बुजुर्गो मच्छर के पर के बराबर भी होती, वो अल्लाह इस जमाने के बेदीन को, बेनमाजी को, डहरिए को, पापी को, नाफरमान को एक घूंट भी पानी तक का ना देता। क्यों मेरे बुजुर्गो? पानी अल्लाह की आम नेमत है, पानी तो अल्लाह की आम मामूली नेमत है, लेकिन आप यकीन मानिए वो अल्लाह अपने उस नाफरमान बंदे पर पानी की सबीले, पानी के कतरे और पानी की बूंदे तक हराम कर देता। लेकिन चूंकि कोई हैसियत है ही नहीं अल्लाह की निगाह में दुनिया की, इसलिए अल्लाह दुनिया सबको देता है। लेकिन आगे कलंदर से हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमा कहते थे, देखो बुजुर्गो अल्लाह दुनिया तो हर कस व नाकस को दे देता है, लेकिन वो अल्लाह अपना दीन और फहमे दीन और इल्मे दीन हर ऐरे गैरे नत्तू खैरे को नहीं देता। और जिस तरह से अल्लाह हरे को इल्मे दीन और फहमे दीन मरहमत नहीं करता, इसी तरह वो अल्लाह हर एक से अपने दीन का काम भी नहीं लेता। ये भी अजीब बात है, तुम्हारा मालूम मालेगांव नहीं, कलवन नहीं, सटाना नहीं, एकरपुरी नहीं, लाचल गांव नहीं, बल्कि मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरी माँ बहनों, आलम भरा हुआ है, दुनिया भरी हुई है, एक से एक दुनियादार मिलेंगे, चौधरी मिलेंगे आपको, एक से एक तीसमार खान, मुल्क वाले, माल वाले, इस्तेदाद वाले, सलाहियत वाले, इल्म वाले, हुनर वाले, बोलने वाले। क्या सलाहियतमंदों की मालेगांव में कमी है? क्या दुनिया में सलाहियतमंदों की क्या कमी है? क्या बोलने वालों की दुनिया में क्या कमी है? लेकिन मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मोहतरम दीनी माँ और बहनों, ये दीन और इल्म, दीन और दीन की मेहनत, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की वो चुनिंदा नेमत है जो ना ही अल्लाह हर एक को देता है, ना ही अल्लाह हर एक से अपना काम लेता है। ये तो बुजुर्गों, जब अल्लाह अपने किसी बंदे को अपने मखसूस खजानों से कुछ देना चाहता है, जब अल्लाह अपने किसी बंदे और बंदे से मोहब्बत करता है, फिर अल्लाह उसकी नस्लों के अंदर दीन के ताइये शहदाइयों को लेकर आता है, वरना उसकी नस्लों से अपने दीन का काम लेते, वरना उसकी जान माल को अपने दीन के लिए कबूल फरमाता है। ये मजलिस बड़ी सआदतमंद मजलिस है, सआदतमंदों की मजलिस है, कि इस सरजमीन के ऊपर कि कल तक यही वो मालेगांव क्या और कलवन क्या और सताना क्या और इगतपुरी क्या, और इससे आगे चलिए हमारा पूरा महाराष्ट्र, ये पूना, ये सतारा, ये सांगली, ये कोल्हापुर, ये शोलापुर, मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, दूर दूर तक एक मकसद का नाम निशान नहीं था, दूर दूर तक। रमजान जैसे रमजान मुबारक के अंदर हमारी मस्जिदें वीरान और खंडर पड़ी हुई थी। हमारे यहाँ हुफ्फाज़े किराम, अगर हम ये चाहते कि इनको रमजान में हज़्म कुरान सुनाना है और हमें कुरान पाक को सुनना है, 4 महीने 6 महीने पहले अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए, कहाँ यूपी, कहाँ बिहार, कहाँ बंगाल, खुद लिखे जाते थे हुफ्फाज़े किराम को, उलमा किराम को, उनको खुशामद की जाती थी। हजरत 4 महीने के बाद रमजान की आमद है, रमजान का मुबारक महीना है, और हमारे पूरे इलाके में दूर दूर तक एक हाफिज़े कुरान नहीं है। हम आपसे गुजारिश करते हैं, हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, अगर आपका सफर हो जाए हमारे इलाके मालेगांव में, पूना और इसी तरह से थाना और इसी तरह से कोल्हापुर, सांगली और सतारा, तो हमारे यहाँ रमजान के सच में कुरान होगा। अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए हुफ्फाज़े किराम को। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, हजारों किलोमीटर का सफर, और उस जमाने में कोई फास्ट ट्रेने नहीं थे, हफ्ता हफ्ता 10-10 दिन 15-15 दिन लग जाते थे हुफ्फाज़े किराम को हमारे इलाके में पहुंचते पहुंचते। डायरेक्ट गाड़ियां नहीं थी, कोयले के इंजन चलते थे, और हाफिज साहब का ऐसा हाल हो जाता था, उनके कपड़े काले, उनके चेहरे काले, जैसे बिल्कुल काली में से निकल कर आए हैं वो, और डायरेक्ट तेरे नहीं, कोई अल्लाह का बंदा भुसावल उतर गया, कोई तुम्हारे मनमाड़ उतरा, कोई उधर आगे आगे जाकर कल्याण उतरा, कोई बम्बई शंकर उतरता, और फिर धक्के खाते खाते हमारे इलाकों में वो पहुंचते थे। पूना से बम्बई अगर आना हो, पूना से बम्बई 5 मरतबा 18-18, 20-20 घंटों के सफर के बाद आदमी बम्बई से पूना पहुंचता था। एक रास्ता था, और अगर वो जाम हो जाता था, बस अब उसकी कोई गारंटी नहीं है कब खुलेगा। बड़ी सोबतों तकालीफ के बर्दाश्त करने के बाद वो हुफ्फाज़े किराम इलाकों के अंदर आया करते थे, तब कहीं जाकर पूना जैसे शहर में, शोलापुर जैसे शहर में, कोल्हापुर जैसे शहरों के अंदर खाल खाल चुनिंदा मस्जिदों के अंदर खत्म कुरान होता था।
आज इसको देखकर दिल खुश हो रहा है, दिल से दुआएं निकल रही नाराकिन के लिए, मालेगांव वालों के लिए, उन माँ बहनों के लिए जिन्होंने अपने नस्लों में अपने खानदान में ऐसा अमला तैयार किया, ऐसे उफान के नाम तैयार किए कि वो जरूरत जो उस वक्त में थी, अल्हम्दुलिल्लाह आप मालेगांव वालों की कुर्बानी ने जरूरत को पूरा कर दिया। अब तो ये हाल है कि कहां एक हाफिज कुरान, एक हाफिज कुरान हमको तरावी के नहीं मिलता था, अब अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 33 दिन मेहमान के तौर पर अल्लाह ताला इस दावत के काम करने वालों को जज़ा खैर अता फरमाए। ऐसी मेहनत की, चल फिर कर ऐसा जहन बनाया उम्मत का, और चल फिर कर ऐसी जहनियत पैदा की उम्मत की, क्या अल्हम्दुलिल्लाह हमारे उस्ताद किराम को अगर कुरान पाक सुनाने तो उनको मस्जिद नहीं मिली। एक एक मस्जिद के अंदर कई कई उपाध मस्जिद की कमेटी होती है ना, मशवरा करती है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे नए पूरे के अंदर, आज हजार थोड़ी के अंदर 15 हाफिज हो गए अल्हम्दुलिल्लाह इस साल माशाल्लाह। बोले सबको मौका देना चाहिए कुरान पाक के सुनाने का। अब वो मस्जिद की कमेटी बैठकर उर्वे द्वारे मशवरा कर रहे, बोले 10 हाफिज हो गए हमारी मस्जिद के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह, सबको हमको मौका देना है। क्या हाफिज साहब आप 4 रकात पढ़ाएंगे, हाफिज साहब आप 4 रकात पढ़ाएंगे, हाफिज साहब 8 रकात पढ़ाएंगे, और हाफिज साहब तो हम सब कह रहे मेरा तो कुछ आपने तय नहीं किया। अच्छा अच्छा बोले हाफिज साहब आप एक काम करें, आप और ईशा और वितर आप पढ़ाइए। और दूसरे कहे हाफिज आपने तो मेरा कुछ तय नहीं किया, मुझे बुलाया और तय नहीं किया। क्या हाफिज साहब आप एक काम करें, आप सामे बन जाए, सामे अगर हाफिज साहब का इधर उधर हो जाए, मुशावे लग जाए, तो आपका काम लुकमा देना है। मेरे बुजुर्गों ये कैसे तब्दीली आई, कभी सोचा आपने ये तब्दीली कैसे आई, कहां एक हाफिज नहीं था पूरे पूरे शहर के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बुजुर्गों यही दावत और तबलीग की बरकत से अल्लाह ने पूरे इलाके के अंदर उपाधि के नाम का जाल बिछा दिया, और ये दाइया दावत की बरकत से उम्मत का बना, इसको पकड़ कर ले गए लोग तबलीग के अंदर। ये तबलीग वाले किसी को छोड़ते नहीं, ट्रेन में हो, बस में हो, सफर में हो, हजर में हो, बीमारी में हो, तंदुरुस्ती में हो, घर में हो, कारोबार में हो, ये तो कहीं भी पहुंच जाते हैं, सलाम अलैकुम, अरे भाई जमात आइए। अब उसको पकड़ के ले गए अल्लाह के रास्ते, अब ये बेचारा कुछ नहीं जानता, और कहां कहां से लेकर आते पता है तबलीग वाले, शराब के अड्डे से, जुए के अड्डे से, जिना के अड्डे से लेकर आते पकड़ पकड़ के लोगों को। अब लेकर आए उसको नशे में, उसका नशा उतरा, उसको उसको साथी उतर कर आते, ए बाबा चल नाके ले, तो नापा ले ले हमारे लुंगी पहन, हमारे कपड़े पहन। अब जैसे उसको तालीम के हल्कों में लेकर बैठे और जैसे फजाइल के हल्के की तालीम शुरू हुई, ओहो हाफिज कुरान का अल्लाह किया ये मकाम, पढ़ता जा जन्नत के दर्जों पर चर्चा था, अब क्या दर्जा इसको देंगे, अल्लाह इसके खानदान के 10 आदमियों को जन्नत में के ले जाने का इसको जरिया और सबक बनाएगा। अब ये सोचना बैठ के, ए अल्लाह मेरी जिंदगी तो गुजर गई, मैंने नहीं सीखा पुराने पाक को, चलो इतना तो हो सकता है ना मैं अपने बच्चे को मदरसा डालू। बाप ने बेटे के बारे में फैसला किया, मामू ने भांजे के बारे में फैसला किया, चचा ने भतीजे के बारे में फैसला किया कि मुझे अपने बच्चे को मदरसे के अंदर भेजना है, दाखिल करना है। एक अपना तैयार हुआ दावत की बरकत से, काम की बरकत से। वरना मेरे बुजुर्गो हमारे इलाके का तो ये हाल था, कोई अपने बच्चे को दीनी मदरसे में पढ़ाना भी पसंद नहीं करता था दावत से पहले, तबलीग से पहले। लोग कहते हैं इसको मुल्ला बना के क्या करोगे, ये कमाएगा क्या और खाएगा क्या, घरवाली को बार बच्चों को क्या खिलाएगा, ये जहन था उम्मत का तबलीग से पहले, दावत से पहले। कोई मदरसा भेजने के लिए तैयार नहीं होता। या इस किस्म का तलबा का तबका जिससे इसके अपने स्कूल वाले परेशान, बाप ने बहुत शौक से मालेगांव की बहुत हाई फाई स्कूल में दाखिल किया, दिल्ली पब्लिक स्कूल और फला स्कूल और फला स्कूल, लेकिन नसीब ऐसा वो बच्चा नर्सरी से आगे सरकता ही नहीं, आगे नहीं सरकता, केजी से आगे नहीं सरकता। हर 4 दिन पर, हर 4 दिन पर पेरेंट्स को बुलाओ, पेरेंट्स को बुलाओ, सरपरस्त को बुलाओ, प्रिंसिपल की तरफ से शिकायत, इसके टीचर की तरफ से शिकायत। अब माँ बाप पहुंचे स्कूल के अंदर, तुम्हारा बच्चा पढ़ता नहीं, फर्स्ट टेस्ट में फेल हो गया, सेकंड में भी फेल हो गया, बहुत मस्ती करता है, हम इससे बहुत परेशान है, आइंदा नेक्स्ट ईयर हम इसका एडमिशन नहीं करेंगे, लेकर जाओ इसको। अब वो बच्चा स्कूल से जब घर आए, अड़ोस पड़ोस की माँ बहने बच्चे का हाथ पकड़ के अपने लेकर आ रही, ओ तुम्हारे बच्चे ने हमारे बच्चे को काटा, तुम्हारे बच्चे ने हमारे बच्चे को नोचा, तुम्हारे बच्चे ने हमारे बच्चे को ढकेला, देखो बोले उसका ऐसा हाथ फूट गया। अब ऐसे बच्चों को,
ऐसे बच्चों को माँ बाप बतौर तंबी के कहते थे, अरे बोले तेरे को तो मदरसे में दाखिल करना, बोले तू वहां चलेगा, बोले तो ऐसा सुधरने वाला नहीं। यानी जो चीज कहीं नहीं खपती उम्मत का मिजाज उसको मदरसों में खपाने का, डालो उसको बोले मदरसे, जिससे माँ परेशान, बाप परेशान, इसकी स्कूल परेशान, इसके असातिज़ा परेशान, इसके टीचर परेशान, उस खेप को के बारे में उम्मत का जहन बन जाता, इसको मदरसे में डालो। यानी जो चीज कहीं नहीं खपती उसको खपाओ मदरसे के अंदर। ये मिजाज का तबलीग से पहले उम्मत का, दावत से पहले। या फिर वो बच्चा, ऐसा बच्चा, माँ मर गई, बाप मर गई, अनाथ है, यतीम है, कोई सरपरस्त नहीं है इसका, क्या करो? बोले इसको मदरसे में डालो। ए अल्लाह, उम्मत उम्मत अपने बच्चों को मदरसे में पढ़ने के लिए डालती थी, पलने के लिए डालती थी, डालो बोले इसको वहां पर, वहां पलेगा ये। आज अल्लाह ने काम की बरकत से इसे हमारे मालेगांव नासिक के बड़े बड़े बिजनेसमैन, मालेगांव के बड़े बड़े व्यापारी, बड़े बड़े ताजिरों से फख्र के साथ कहते हुए सुना, क्या मौलाना अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है, दो बेटे मेरे एक मजाहिर में पढ़ता है सहारनपुर में और दूसरा देवघर में, और तीसरा जो है मौलाना वो अभी माँ के गोद में है, क्या मतलब अभी वो दूध पीता बच्चा है मेरा, लेकिन मौलाना मैंने नियत किए मैं इसको भी हाफिज और आलिम बनाऊंगा। ये दाइया कहाँ से पैदा हुआ? इंजीनियर साहब का, डॉक्टर साहब का, वकील साहब का, मैनेजर साहब का, ये दाइया कहाँ से? ये काम की बरकत से पैदा हुआ। इसने सुना अल्लाह ताला औलाद को दीन सिखाने पर, इल्म दीन से इसको आरास्ता करने पर देगा क्या? इसको क्या मिलेगा? इसके माँ बाप को क्या मिलेगा? अल्हम्दुलिल्लाह आज इसी की बरकत से पूरे इलाके के अंदर अल्लाह ने दीन मदारिस का जाल कायम कर दिया। और हमारे हजरत मौलाना यूनुस साहब रहमतुल्लाह फरमा करते थे, ये बंबई से लेकर बेंगलोर तक पूरे 1,500 किलोमीटर की पट्टी है, उस 1,500 किलोमीटर की पट्टी पर मौलाना साहब एक मदरसे का नाम और निशान नहीं, एक मदरसा नहीं, 1,500 किलोमीटर। आज अल्लाह ने तबलीग की बरकत से देखो हमारे मालेगांव के अंदर कितने इदारे कायम किए, और बड़े साधक बने हमारे मालेगांव का वो सबका जो इन मदरसों में ताउन करता है, नरम धर्म को झेलता है, हालात को बर्दाश्त करता है, और फिर वो उलमा जो ये खेप तैयार करते हैं उपवास की, मुफस्सिर की, मुहद्दिस की, देखा नहीं अभी आंसू सब नहीं फेंकते इस अंदाज में हमारे दरबार में कुरान पाक की तिलावत के, आदमी का ईमान ताजा होता है। तो मैं कौन करता, हमारे यहाँ मस्जिदों के अंदर कुरान पाक को पढ़ने वाले सही इमाम तक पैसे नहीं थे उम्मत को तबलीग से पहले, बस जो इमाम का क्या हाल होता, रिटायर पोस्ट मास्टर, रिटायर टीचर, इमाम, रिटायर रेलवे गार्ड इमाम, वो इमामत करते थे मस्जिदों के अंदर। हमारी पूना की मस्जिद है शाम तारा मस्जिद मरकज, हमें अच्छी तरह याद है अपने बचपन में, एक जमाने तक क्या कहते हैं एक रिटायर पोस्ट मास्टर थे, कुरान भी बड़े बड़ी सिफत थे, बड़े नेक थे, लेकिन कुरान के ऐसे चल चलाओ आला और ऐसी गाड़ी चलती थी, और एक जमाने तक उन्होंने मरकज की मस्जिद में इमामत की। हाल था उम्मत का मेरे बुजुर्गों, दावत से पहले तबलीग से पहले। अल्लाह जगह कहता फरमा इन काम करने वालों को कि उम्मत के अंदर दीनी शऊर पैदा किया और उम्मत की समझ में आया, अब पूरे इलाके के अंदर मक्का मदारिस का जाल बिछा हुआ है। बल्कि अल्लाह ने इस दावत की नकल हरकत को उम्मत उम्मत की मसाजिद की जीवन बनाई, वरना हमारी मस्जिदों का क्या हाल था दावत से पहले। चंद बूढ़े मस्जिदों में नजर आते थे, हाथ में राशा है, नजर भी नहीं आ रहा, घर की बड़ी को बोलती है जी, बच्चे को बोलते बाबा ने दादा को ले जाके मस्जिद में छोड़, बोले बड़े में आप घर में बहुत कुरकुर करते, कल को बोली बड़ी भी क्या दादा को मस्जिद नहीं मालूम क्या, बोलते मेरे हाथ पकड़ के लेके जा। बिल्कुल ऐसे ऐसी मस्जिदें थी, जवान को क्या आता हमारे इलाके में मस्जिद के अंदर, चंद बूढ़े नजर आते थे तबलीग से पहले मस्जिदों के खंडर की, लोग मस्जिदों के दरवाजों पर बैठकर ताश खेलते थे बुजुर्गों, और उम्मत मस्जिद में क्या आती नमाज के लिए, आने वाला या इस्तिंजा करने के लिए मस्जिद में आता, ये बात हमारे ऐसे इलाके लोग नापाकी का हुसन उतारने के लिए मस्जिद में आते थे। ये हाल था दावत से पहले उम्मत का, खंडर की हमारी मस्जिदें वीरान थी, मस्जिदों के अंदर गधे और कुत्ते बिल्ली लूटा करते थे, जानवरों की परितों की लीक पड़ी रहती थी दावत से पहले मस्जिद के अंदर। अगर इस काम को जरिया बनाया मस्जिद क्या की आबादी का, अब जितनी मस्जिदें बनती जा रही है हमारे गांव में सारी मस्जिदें तंग हो रही है। अभी हमारे मौलवी साहब ने कई पर्पज बताए, मौलाना ये मस्जिद का मसला है, मौलाना ये भी मस्जिद है, मौलाना ये भी मस्जिद है, तो आज करो अल्लाह इसको आबाद करे, अल्लाह क्या मतलब इसको आबाद करो,
जितनी बनाते जा रहे उतनी मस्जिदें कम होती जा रही है। ये काम की बरकत है मेरे बुजुर्गों कि अल्लाह ने उजड़ी हुई मस्जिदों को आबाद किया, मकान की कीमत बनी। ये हमारे उलमा किराम में कितने हिमालय गांव के बच्चे अल्लाह इनके उम्र में, इनके जान में, इनके माल में, इनके इल्म में, इनकी सलाहियत में जिस दुख की राज्यों की तरक्की अता फरमाए। पूरे मालेगांव जिले के अंदर, नासिक जिले के अंदर इन उलमा किराम ने हमारे मकासिद का ऐसा चाल बिछा दिया। 7 साल का बच्चा है इस अंदाज में सूरह फातिहा पढ़ता है, अगर सुन ले तो आदमी का ईमान ताजा होगा। माँ बाप का जब दीनी जहन बनेगा तभी तो वो अपने औलाद को मकासिद के हवाले करेंगे, वरना मेरे बुजुर्गो मकासिद का ये हाल था, खान खान मस्जिदों के अंदर मकासिद चलते थे और पढ़ाने वाले वो इमाम होते थे, रिटायर मास्टर, रिटायर टीचर, रिटायर रेलवे गार्ड। अब उनका कुरान जैसे जैसे चलता था बच्चा ऐसे गलत गलत कुरान पढ़ता था। लेकिन उलमा किराम ने इलाके को मेहनत का मैदान बना, एक बड़ा अमला तैयार हुआ इस एतबार से मकातिब के चलाने वाला। लेकिन देश और बुनियाद तो दावत बनी ना, कि मदारिस की सीनत दावत, मकातिब की सीनत दावत, मस्जिदों की जीनत दावत। वहां इनू साहब रहमतुल्लाह तो फरमाते थे बैतुल्लाह की जीनत भी दावत है। कौन जाता था पहले हज के लिए, जवान आदमी की तश्कील करो, वो कहता मैं क्या मर रहा क्या, बोले मेरे को हज को भेजे। क्या मतलब, अभी शबाब है, जवानी है, उमंग है, अरमान है, चॉइस है, चाहते है, ख्वाहिशात है, पूरी कर लेने दो। जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा मेरे आधा जवाब दे देंगे, हाथ में राशा आ जाएगा, मेरी आंखें कमजोर हो जाएंगी, मेरी कमर झुक जाएगी, उस वक्त जाऊंगा मैं बैतुल्ला। उम्मत ये समझती थी कि बैतुल्ला गुनाह माफ गोया के गुनाह माफ कराने के लिए जाया जाता है। ये जैसा उम्मत का तबलीग से पहले, दावत से पहले, इसलिए तैयार नहीं होता था। अभी तो जवानी है, शबाब है, कर लेने दो। इसको नहीं पता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, अरे ये तो तबलीग में निकला, इनके हवाले हो गया है। और जब ये बैठा तालीम के हलकों में, हज का जमाना और फजाइल हज की तालीम चल रही, अब तालीम कराने वाले ने पढ़ी कि जिसने एक हज किया उसने अपने फरीजे को अदा किया, और जो दो मरतबा हज करता है उसने अल्लाह रब्बुल इज्जत को कर्ज दिया, और जो 3 हज करता है अल्लाह उसके बाल और खाल पर, उसके बाल और खाल पर जहन्नम की आग को क्या धुएं को भी हराम कर देता है। ये हदीस खत्म नहीं की इसने, पढ़ने वाले ने फौरन दूसरी हदीस के हाजी कल कयामत में अल्लाह रब्बुल इज्जत इसको अपने खानदान के ऐसे 200 घरानों की सिफारिश का मौका देगा जिनके अपने जहन्नम के फैसले हो चुके होंगे। फिर इसी किताब में इसने सुना, हाजी कभी कंगाल नहीं होता, मुफलिस नहीं होता, कदाश नहीं होता, फकीर नहीं होता, जितना ये हज पर खर्च करता है अल्लाह कई गुना ज्यादा इसको दुनिया ही में वापस करता है। फिर इसी तालीम के हल्के में सुना, जैसे ही हाजी तवाफ विदा से फारिग हो जाता है और ये बैतुल्लाह की तरफ के रुख को फेरता है, फौरन पीछे से खाबिश के जाकर कंधे पर पड़ता है, ओ मालेगांव वाले, अरे जा रहा है तू मालेगांव, देख सुन ले अपनी जिंदगी के बदलने की आजादी लेकर जा, उस रब की कसम तू पाक के दरबार से पाक होकर जा रहा है, अरे तुझे अल्लाह ने ऐसे पाक कर दिया जैसे तू आज अपनी माँ के पेट से पैदा हुआ। अब जिंदगी बदल दे, अल्लाह ने तेरे गुनाहों को नीकियों से बदल दिया। अब ये बैठ कर सुन रहा है तालीम के हल्कों में, फजाइल की तालीम में, हज की तालीम में, फजाइल हज के अंदर, अब अंदर दाड़ियां पैदा हो, मेरे को भी हज करना। और ना एक वक्त था जवान आदमी तुमको नजर नहीं आएगा हज के लिए, और वो बड़े मियाँ जो जाते थे ना वो भी बच्चे उनको तैयार करते थे, अब्बा अल्लाह ने इतना दिया है अपने को, उधर लाचन गांव में जमीन है, सटारा में जमीन है, कलवन में जमीन है, और वहां पर इगतपुरी में भी अपने कारोबार चलते, अल्लाह ने क्या कमी की है, जाओ हज को हम तुमको भेजते। वहां यूसुफ रहमतुल्लाह ने फरमाते थे, वो जो था ना बड़े मियाँ बुड्ढा, फरमाते थे कुड़ कुड़ करता जाता था, खुशी नहीं होती थी कि मैं बैतुल्लाह जा रहा, काय को रोना आ रहा बड़े मियाँ को, बड़े मियाँ को घबराहट होती थी मैं जिंदा सलामत आऊंगा क्या। और भेजने वाले की भी यह जहन होता था कि अब्बा सही सलामत आप आ जाए हज करके वापस, बहुत खुशी की बात है, बहुत अच्छी बात है, और अगर वापसी मुकद्दर में ना हो, ये एहराम की चादरें कफन ही की बदली हुई शक्ल है, वही दफन हो जाना, इसलिए बड़े मियां को रोना आता था। वो खुश नहीं होते थे हज को जाने, रोते हुए जाते थे, उनको डर लगता था मैं जिंदा सलामत आऊंगा कि नहीं। आज अल्लाह ने दावत और तबलीग की बरकत से हज जैसी इबादत को जिंदा किया,
बड़े बड़े बिजनेसमैन मालेगांव के बड़े बड़े ताजिरों को रोते हुए सुना कि मौलाना दुआ करो, 2 साल हो गए 3 साल हो गए, हज के लिए मैं नंबर भी लगा रहा हूँ, मैं कोशिश भी कर रहा हूँ, लेकिन मेरा कुछ नंबर लगता नहीं और मेरा कुछ बोसिंदा पैसा होता नहीं। पता नहीं अल्लाह ने मुझ बदकिस्मत के मुकदर में हज लिखा या नहीं। मेरे बुजुर्गों ने भाई कहा से पैसा हुआ, ये काम की बरकत था। तो मदारिस की जीनत, मकातिब की जीनत, बैतुल्लाह की जीनत, खानकाओं की जीनत भी दावत है। आदमी तो अपने अपनी इस्लाह के लिए, अपने सच के लिए कब जाएगा किसी अल्लाह वाले का दामन कब थामेगा, जब उसको दीन की चटक होगी। और ये दावत उम्मत के दिलों में दीन की चटक पैदा कराती है। हाँ, ये तो जारी पानी की तरह ये मेहनत, जैसे जारी पानी से हर मुर्दा जमीन के अंदर एक रोजी की इस्तेदाद अल्लाह पैदा कर देता है, ऐसे ये दावत की मेहनत है। इसलिए बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने इस उम्मत को ये बड़ा काम दिया है जिससे उलमा तैयार हो गए, मुफस्सिर तैयार हो गए, मुहद्दिस तैयार हो गए, फकीह तैयार हो गए, उज़ा तैयार हो गए इससे, इस दावत के रास्ते से। अल्लाह ने ये काम ऐसे दिया है और हम ये चाहते हैं हमारा ये अमला इस काम की कदर कर ले, इसलिए कि अल्लाह दीन कदरदानों को देता है। और कदरदानी क्या है, उम्मत का हर तबका, अवाम, खवास, ताजिर, पीएचडी, एमकॉम, एलएलबी, मुफस्सिर, मुहद्दिस, इमाम, हम सब से इस काम में ताउन चाहते हैं कि हर तबका इस काम में आए, इसलिए कि हम मोहताज है अल्लाह के दीन के। अल्लाह का दीन मालेगांव वालों का मोहताज नहीं है। मेरे को और आपको जरूरत है मालेगांव वालों अल्लाह के दीन की, अल्लाह के दीन को मेरी तुम्हारी कोई जरूरत नहीं। यहाँ तो धमकी की छोर पर अल्लाह ने ऐलान किया, वस्तबिल कौमर रही रकूम, मेरी इज्जत की कसम मालेगांव वालों, तुम नाकदरी करोगे मैं तुमसे इस नेमत को छीन कर दूसरों के हवाले कर दूंगा। ओला तदुरु शैया, और तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। क्यों, वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह कह रहे मेरे बंदो, कोई चीज मेरे दस्ते कुदरत के बाहर की तो है नहीं, मैं ये कर सकता हूँ ये नहीं कर सकता। अल्लाह काम तीन कदरदानों को देता है, और है क्या कदरदानी। ये हमारा मजमा इस नकल हरकत पर, इस दावत पर अपनी जरूरत समझ कर आए। कोई करे ना करे मैं करूंगा, कोई लगे ना लगे मैं लगूंगा, कोई खपे ना खपे मैं खपूंगा। ये हमारा मालेगांव अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वालों का समंदर है, समंदर। एक एक बस्ती, एक एक महल्ले के अंदर सैकड़ों नहीं, हजारों नहीं, लाखों की तादाद में गुजरात भरी आबादी, लाखों की तादाद में मर्द और औरतें और जवान और बूढ़े भरा हुआ ये मालेगांव। लेकिन चलोगे फिरोगे तो पता चलेगा कितनी अल्लाह के बंदे और कितनी अल्लाह की बंदियां इस वक्त में ऐसी हैं। मेरे बुजुर्गों, जो दीन नहीं जानती, कलमा नहीं जानती, ईमान, आखिरत, मौत, नजात, सकरात और कब्र, इनको इसका पता नहीं। हम तो मुतमईन हो गए कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इलाके में इतने मदारिस, इतने मकातिब और इतने दीनी इदारे। नहीं मेरे बुजुर्गों, ये जितना हो रहा है इस वक्त में, आप यकीन मानो ये आटे में नमक के बराबर है। और उम्मत की बेदिनी पर निगाह डालोगे तो पता चलेगा 5% की उम्मत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दीन पर नहीं आई है, 95% उम्मत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेदीनी की जिंदगी गुजारती। आज उम्मत का हाल ये है, ये पाकी नापाकी के मसाइल, वजू गुसल के मसाइल, मेरे बुजुर्ग को बहुत दूर की कौड़ी है, बहुत आगे की चीज है। आप यकीन मानिए, इस वक्त में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत के ईमान के कलमे के तक के लाले पड़े हुए। ये हमारे तलबा सुना रहे थे ना अपनी तकरीर में, अपने बयान में, क्या हाल है और किन हालात है इस वक्त में उम्मत गुजर रही है। अल्लाह ने अपने को इस सदी में ये बड़ा काम दिया है कि दावत की मेहनत। और हम ये चाहते हैं मालेगांव वालों, हमारे ये मजमा इस मेहनत को अपनी जिंदगी का मकसद बनाए। अल्लाह कहता क्या हो गया मालेगांव वालों, तुमको जब तुम्हारी तश्कील होती है, तुमसे वक्त मांगा जाता है और तुमसे कहा जाता है निकलो तुम अल्लाह के रास्ते में, तो तुम बहाने बतलाते हो, मेरे जॉब का मसला, मेरे पावर लूम का मसला, मेरे सप्लाई का मसला, हो क्या गया है। अल्लाह कह रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू मा लकुम इज़ा क़ील लकुम इन्फ़िरू फ़ी सबीलिल्लाहि थाक़ालू मिनल अर्ज़। अल्लाह कह रहा है ओ मालेगांव वालों, तुमको क्या हो गया है, जब तुम्हारी तश्कील होती है, जब तुमसे अल्लाह के रास्ते में निकलने के लिए कहा जाता है, जब तुमसे जान माल का मुतालबा किया जाता है, तुम बहाने बतलाते हो मेरे को नहीं जमेगा, मैं नहीं जा सकता, मेरे घर वाले तो मेरे बगैर रह नहीं सकती, मैं आज तक बाल बच्चों को छोड़कर कभी बाहर गया नहीं। अल्लाह कह रहा है क्या हो गया मालेगांव वालों, तुम्हारे दुनिया के किसी काम में फर्क नहीं आता, अगर फर्क आता है तो हमारे दिन के काम में फर्क क्यों आता है, क्या हो गया तुमको। यही ना चंद लोगों का हमने तुमको मालिक क्या बना दिया, मालेगांव के अंदर सेठ साहब क्या बना दिया तुमको, चौधरी क्या बना दिया, फैक्ट्री क्या हमने तुमको दे दी, एक दुकान का मालिक क्या बना दिया,
एक मकान और बिल्डिंग और शॉपिंग प्लाजा और शॉपिंग सेंटर हमने तुमको क्या दे दिया। अल्लाह कह रहे हो मेरे बंदो तुम इस पर राज करता रहे हो, आरोपी तुम दिल हया की दुनिया में ना आखिरत, तुम दुनिया की जिंदगी पर राजी हो, मैं आखिरत की जिंदगी के मुकाबले में कहां वो लाखों करोड़ों अरबों खरबों साल की जिंदगी, और इसके मुकाबले में ये दुनिया की बेहैसियत नापायदार खत्म होने वाली जिंदगी। अल्लाह कह रहे क्या जोड़ बैठता है उस आखिरत की जिंदगी का तुम्हारी दुनिया की जिंदगी से। अरबी तुम दिल हया की दुनिया में ना आखिरत, क्या तुम दुनिया की जिंदगी पर राजी हो आखिरत की जिंदगी के मुकाबले में। आगे फरमा देखो ये दुनिया धोखे का घर है, तुमने धोखे में ना डाले और तुम इसे धोखा ना खा जाओ। साफ फरमाया अल्लाह यहाँ का रंग रोगन, यहाँ का मॉल, यहाँ का शॉपिंग प्लाजा, यहाँ के बिजनेस सेंटर और ये तिजारत की बड़ी बड़ी मंडियां और ये बिजनेस के बड़े बड़े बाजार और ये तुम्हारी बिजनेस मीटिंग के, अल्लाह कह रहा है मालिकाओं वालों मेरी इज्जत की कसम ये आखिरत के नियामतों के मुकाबले में बेहैसियत और बेवजन और बेकीमत। और फिर भी अगर तुम मकसद पर नहीं आओगे, दीन पर नहीं आओगे और दीन की मेहनत पर नहीं आओगे, मैं तुम्हारा क्या हशर करूंगा। अल्लाह कह रहा है इल्ला तनफिरु, मकसद पर नहीं आओगे, दीन पर नहीं आओगे, हमारे रास्ते के नकल हरकत के जान माल बचाओगे, मेरी इज्जत की कसम अल्लाह कह रहा है मारे गाँव वालों मुझे मुसलमान प्यारा नहीं है, मुझे तो अपना दीन प्यारा है, मुझे तो अपना दीन प्यारा है, मुसलमान से मुझे कोई लेना देना नहीं। इसलिए कुरान पाक उठाकर देखो जितने वादे हैं अल्लाह के, इज्जत का वादा, नजात का वादा, सरबुलंदी का वादा, हालात को साजगार बनाने का वादा, जिल्लत की पस्ती से निकालकर इज्जत की चोटी पर ले जाने का वादा, दुनिया में हुकूमत और खिलाफत का देने का वादा, सारे वादे अल्लाह ने दीन की, ईमान की, आमाल की, दावत के, सत्य के साथ। अल्लाह कह रहे तुम हरकत में नहीं आओगे, मकसद में नहीं आओगे और हमारा दीन तुम्हारी जिंदगी का मकसद नहीं बनेगा, मैं क्या करूंगा तुम्हारे साथ। अल्लाह कह रहा है मेरी इज्जत की कसम इल्ला तजिरु युअज्जिबकुम अज़ाबन अलीमा, अल्लाह कह रहा है मैं तुम्हें दर्दनाक अज़ाब को मुब्तला कर दूंगा। कौन करेगा फिर हमारे दीन का काम, दीन का काम करेगा कौन। अल्लाह कह रहे मेरे बंदे तुम नहीं और सही, और नहीं और सही, वस्तग़फिर क़ौमन ग़ैरकुम, हम नई कौम को लेकर आए इस मैदान के अंदर दावत और उन्हें हिदायत की दौलत से मारामार कर देंगे। बोला था तो रूल शैया, अल्लाह कह रहे हो मारे गाँव वाले तुम मेरा कुछ भी बिगाड़ सकते, मेरे सामने आप खाती रिश्ते में कह रहा हूँ, कुरान तो कयामत तक आने वाली पूरी उम्मत को खिताब कर रहा है, तो आप मेरे सामने बैठे इसलिए मैं कह रहा हूँ मारे गाँव। अल्लाह क्या कह रहे तुम मकसद पर नहीं आओगे और दीन को अपनी जिंदगी का मकसद नहीं बनाओगे और अपनी जिंदगी बीवी नहीं बनाओगे, मैं क्या करूंगा तुम्हारा, जबना कजा में मुब्तला कर दूंगा। दूसरी जगह फरमाया वस्तग़फिर क़ौमन ग़ैरकुम थुम्मा ला यकुन अम्सालुकुम, तुम काम नहीं करोगे फिर हम नए अमले को लाएंगे, फिर वो नए आने वाले तुम पुरानों की तरह नहीं होगे। अल्लाह कह रहा है वस्तग़फिर क़ौमन ग़ैरकुम, तुम काम नहीं करोगे हम नई कौम को लाएंगे। बड़ा कदर शैया, तुम हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्यों वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह कह रहा है कोई चीज़ हमारे कंट्रोल की है ये हम कर सकते ये नहीं कर सकते। लेकिन मेरे बुजुर्गो इस सतह पर जो उम्मत आई है अल्लाह की कसम सदियों की कुर्बानी के बाद जो इस सतह पर उम्मत आई है जिसको आप आज देख रहे हैं, ये आप तो जमा हुए हैं सिर्फ ऐलान और इश्तिहार और व्हाट्सएप और यूट्यूब की खबर पर नहीं आए हैं आप, अल्लाह की कसम आपको और मेरे को ये हमारी माताओं को यहाँ जमा करने के लिए सदियों के आपको बहाए गए। आप क्या समझते दिन की रिश्वत पर इसको आवाज दी गई आ गया, नहीं आपको मुझको नहीं पता, अरे मुझको और आपको यहाँ जमा करने के लिए मैं जाने कितनी माओं की गोदे उजड़ी है, कितने बच्चे यतीम हुए, कितनों के सरों से उनके बाद का साया उठाए और कितने घरानों में फाके आए मेरे को तुमको यहाँ जमा करने के लिए, ये मजमा यूं ही नहीं आया है, इस मजमे को लाने के लिए बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी गई जिसके नतीजे में अल्लाह ने कुरान को मुतवज्जे किया दीन की तरफ, दावत की तरफ, ईमान की तरफ। खुद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे जितना मैं सताया गया इतना कोई नहीं सताया गया और जितना मैं रोया इतना कोई नहीं रोया, सारे नबियों का सारे अंबिया का रोना एक तरफ रख दो आप और अल्लाह के नबी की तकलीफ पाओ एक तरफ रख दो, आप देखोगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ पाओ बढ़ा हुआ पाओगे। अल्लाह फरमा रहे ओ हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम ये भटके हुए नाफरमान ये आपकी कौम अगर आपकी बात को कबूल नहीं करती तो क्या आप अपने आप को हलाक कर दोगे, आप अंदाजा लगाओ आप कितना सताए गए। तब क़यामत में हरे गाँव वालों अल्लाह की अदालत कायम है और उसके कचहरे में मैं और आप होंगे, हम और आप होंगे उसके कचहरे में, अल्लाह पूछेगा मालेगांव वालों
अरे तुम्हारे नवी शासन का बाइकाट हुआ तुम तक दीप पहुंचाने की वजह से, तुम्हारे नवी शासन के रास्ते में कांटे बिछाए गए, दो दो तीन तीन तुम्हारे नवी शासन की बेटियों को तलाक क्या दिलवाई गई, दो दो तीन तीन बेटी, दो बेटी के निकाह में थे ये दो बेटी आपकी उत्मा और उतरबा थी, मक्के वालों ने हद कर दी, अम्मार पर, यासिन पर, खब्बाब पर, सुहेब पर, बिलाल पर हद कर दी, ये साहबा रिजवानुल्लाह तनोजमाइन पर, इनको आरे से चीरा, इनके बदन को आगे की कैंचियों से इनके इसके इनके गोश को खींचा खींचा गया, इनको अंगारों पर लिटा कर भूना गया, सूढ़ी पर इनको लटकाया गया, लेकिन जब बात नहीं बनी तो मक्के वालों ने क्या हलवा इख्तियार किया, जिन घरों में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां ब्याही गई थी उनसे जाकर कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी तुम्हारे घर में, ये हमें अच्छा नहीं लगता, तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी को तलाक दो, और उन बदबख्तों ने वही किया उत्मा होता है जो इनको नहीं करना चाहिए था, उन्होंने उसी मजलिस में एक ने वही उसी मजलिस में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बेटी को तलाक दी, और दूसरा बदबख्त उतैबा हुजूर के खिदमत में हाजिर होकर अल्लाह के नबी का गिरेबान पकड़ कर उसको खींचा और कहा मैं तेरे को पसंद नहीं करता और ना तू मुझको पसंद है, और सुन ले मैंने तेरी बेटी को तलाक दी, मेरे बुजुर्ग को क्या गुजरी है तुम्हें उस बाप पर, अरे ये बूढ़े बाप के दिल से पूछो जिसकी जवान बच्ची निकाह के बाद रुखसती के बाद मुतल्लका होकर बूढ़े बाप की चौकट पर आकर पड़ जाती है, उस बूढ़े बाप के दिल से पूछो उसके दिल पर क्या गुजरती है, बच्ची उसका निकाह की हो रहा रिश्ता नहीं आ रहा, लेकिन माँ बाप की भी वो बोझ नहीं बनी रहती, माँ बाप क्या कहते, पुराने बुजुर्ग होते ना कहते थे लड़की के बारे में पुराना धन है पुराना धन, पराया धन कहते, पराया धन क्या कहते, पराया धन है, आज नहीं कल इसके हाथ पीले हो जाएगी, लेकिन एक मर्तबा जब लड़की रुखसत हो गई, लड़की का निकाह हो गया, अब वो किसी आरजी के बिना पर मुतल्लका होकर बूढ़े बाप की चौकट पर आकर बैठ जाती है ना, उसकी जिंदगी को उसकी जवानी को देखकर बूढ़े बाप का खून चलता है, हाय हाय मेरी जवान बच्ची दोबारा घर आके बैठ गई, अब इसका फ्यूचर में बनेगा क्या, अल्लाह के नबी के तो दो दो तीन तीन बेटियों को तलाक के दिलवा गई दावत की वजह से, तारीफ का जमाना है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा मक्के वालों ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी तकलीफ पहुंचाने में, अब क्या किया जाए, चलो तारीफ वालों को अल्लाह ने खुशहाली फरावानी दी है, फार्म हाउस है इनके पास में, बागात है इनके पास में, खेती बाड़ी वाले कौम है, चलो मैं चलकर इनको दावत दो, शायद इस नेमतों के शुक्राने में वो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए, आपने तारीफ के चौधरियों से बात की, वो चौधरी कहने लगा ओहो अल्लाह को तुम्हारे अलावा दूसरा कोई नहीं मिला जिसको नबी बनाकर भेजता, एक कहने लगा आप हमारे शहर से निकल जाओ छोड़ दो फौरन ताइफ को, जहाँ तुम्हारी चाहत की जगह हो वहां चले जाओ, एक हम आपसे बात सुनना नहीं चाहते निकलो यहां से, अम्मा जाने माई आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातचीत में लगी हुई थी, बात करते करते पूछ बैठी अम्मा जान माई सिद्दीका आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी हयात तैयबा में आपकी जिंदगी में सबसे सख्त दिन कौन सा आया, आप एकदम चौंक गए, आयशा ये क्या सवाल किया तूने, पूछा तूने पूछा आयशा तुझे ये पूछना था ये पूछा तूने, फिर कहा सुन ले आयशा जब तूने पूछा है तो मैं तेरे सवाल का जवाब भी दूंगा, आपने फरमाया आयशा वो ताइफ का जख्म आज तक मेरे सीने में हरा है, आयशा वो जख्म अभी तक नहीं सूखा है, फिर फरमाया तुझे पता है मेरी कौम ने मेरा क्या आशा किया, कहा आयशा मेरी बात तो क्या सुनते आवारा और बदमाशों को उन्होंने मेरे पीछे लगाया, और आयशा कितने पत्थर मुझे मारे हैं मेरी कौम ने, क्या आयशा मेरे दोनों जूतियों के अंदर खून जमा हो गया और इतना खून बहा है, आयशा क्या मुझे चक्कर आने लगी, यहां तक कि मैं अनबैलेंस होने लगा, मुझे ऐसा लगता था मैं इस तरफ गिर जाऊंगा मैं उस तरफ गिरूंगा, आयशा मेरी आंखों में अंधेरा छा गया तो मैंने जमीन पकड़ ली, क्या मतलब आयशा मैं जमीन पर बैठ गया, इस पर भी मेरी कौम को मुझ पर दया और तरस और रहम नहीं आया, आयशा उन्होंने लपक कर मेरे दोनों बाजुओं को पकड़ा और मुझको खड़ा करके वो मुझे चलने पर मजबूर करते थे, और जैसे मेरा कदम उठता आयशा मुझे पत्थर से मारती, अल्लाह कहता ओ माने गाँव वालों इस दीप की इशारत पर इसकी तस्वीर पर तुमसे तुम्हारी घरवाली नहीं छूटती, तुम्हारे पावर रूम नहीं छूटते, तुम्हारा कारोबार नहीं छूटता, तुम्हारी मजदूरी नहीं छूटती, तुम्हारे बीवी और बच्चे नहीं छूटते, देखो हमने हमेशा के लिए अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के से बाहर निकाला,
अलविदा करना पड़ा था कि नबी को, आप नहीं चाहते थे मक्का छोड़कर और कहीं जाए, लेकिन क्या करें, मक्के वालों ने ऐसा मजबूर किया, इस पर आ गए वो कि आज की रात को हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम तमाम करना है। आपके कत्ल के इरादे से आपके घर को घेर लिया चारों तरफ से, वहां निकल के हमला करके खत्म कर देते। अल्लाह ने वही भेजी, अल्लाह ने वही भेजी, ओ हमारे नबी, ओ हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब बस कीजिए, अलविदा कीजिए, अब छोड़ दो मक्के को, अपने बाप दादा के आबा और अजदाद के मक्का यानी के मुल्क को, वतन को अब छोड़ कर रुखसत हो जाइए। रात के अंधेरे में आप निकलते ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन दुश्मनों की आंखों पर अंधेपन का पर्दा डाल दिया, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देख पाए। रात की तन्हाई में आप चल रहे हैं, पलट पलट कर बैतुल्ला पर आपकी निगाह पड़ती थी और आप फरमाए जा रहे, ए बैतुल्ला, तू अल्लाह का घर है, मुझे तुझसे उनसे इश्क है, ताल्लुक है, लगाव है, मोहब्बत है, मैं तो किसी हाल में कभी तुझे छोड़कर कहीं ना जाता, तू तो मेरी जाए पैदाइश है, मेरे बाप दादा का तू वतन है, लेकिन मैं क्या करूं, मैं मजबूर और बेबस हूं, ये मक्का वाले मेरे को यार रहने नहीं देते। अल्लाह कहेगा हमारे गांव वालों, तुमसे चिल्ले उचाल लेने के लिए तुम्हारा घर, तुम्हारा कारोबार, तुम्हारी मेहनत, तुम्हारी मजदूरी नहीं छोड़ी जाती तुमसे, देखो देखो हमने हमेशा के लिए अपने मर्दी सलासों को मक्के से बाहर निकाला, तुम अपने को नबी का आशीष बतलाते हो, नबी की मोहब्बत का दावा करते हो, नबी की मोहब्बत के नारे लगाते हो, नबी की मोहब्बत का दम भरते हो। अरे ये 14वीं और 15वीं सदी के अंदर 2021 और 22 के अंदर हमारे महबूब का दीन मिल रहा था, हमारे नबी सलासम के दीन की धज्जियाँ हो रही थी, हमारे नबी सलासम के दीन के जनाजे उठाए जा रहे थे, हमारे नबी सलासम की उम्मत की बेटियाँ अपनी चॉइस, अपनी उम्र, अपने अरमान, अपनी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए अपने ईमान का सौदा करके वो जिंदगियाँ गुजार रही थी। ओ माने गाँव वालों, अरे उस जमाने में और उस सदी में तुमने हमारे महबूब सलासम के दीन के लिए क्या कुर्बानी दी, माने गाँव वालों अल्लाह क्या मेरे तुमको जवाब देना भारी पड़ जाएगा। ये दीन अमानत है और इसकी मेहनत भी अमानत है, और कयामत में अल्लाह हर एक से इस अमानत के बारे में पूछेगा, चाहे वो ताजिर हो, चाहे मजदूर हो, चाहे पीएचडी हो, चाहे एमकॉम हो, चाहे एलएलबी हो, चाहे मुफस्सिर हो, चाहे मुहदीस है, वो सवाल जो हमारे मालेगांव के बस स्टैंड के ऊपर मूंगफली के ठेले लगाकर बेचने वाले से जो सवाल अल्लाह करेगा, वही सवाल अल्लाह मस्जिद के मुफ्ती और इमाम से करेगा, वही सवाल पीएचडी और इंजीनियर और डॉक्टर से करेगा। ओ मेरे बंदे, ये बता तूने हमारे महबूब सलासम के दीन के लिए कितने कुर्बानी, अल्लाह के यहाँ जवाब देना पड़ेगा। कैसी कैसी तकलीफें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के खातिर, हम तक दीन पहुंचाने के खातिर बर्दाश्त किया, छेड़ा सब कुछ, और आज हमने नबी को बुला दिया, नबी के दीन को भुलाया, नबी के दीन के मेहनत को भुला दिया। आप जब हर जगह से आजिज आ गए, अचानक हज का जमाना सामने आ पड़ा, आपने सोचा मक्के में तो कोई बात सुनने को तैयार नहीं, चलो चलकर तबाही आए हुए हैं, मीना की घाटी के अंदर अरफात के मैदान में मजमा ठहरा हुआ है, आप अरफात के मैदान में गए, मीना गए आप, और आपने कबाइल को दावत देनी शुरू की। अल्लाह के नबी ने कबाइल को दावत देनी शुरू की, वो आपको सुनने को तैयार नहीं। अल्लाह के नबी ने कबीले को दावत देना शुरू की, करीब से मक्के का रहने वाला गुजरा और उसको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, दावत देते हुए इशारे से कहा, पागल आदमी है, पागल ये, इसके इसके चक्कर में क्या पड़े, कहा ये पागल है। उसने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जब यह सुना ये पागल है, नऊज़ु बिल्लाह, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ कर ढकेल दिया। आप जाकर दूर गिर पड़ते हैं, लड़खड़ाते हुए आप उठते हैं, फिर उससे कबीले के पास आप पहुंचे, कहा मैं अल्लाह का नबी हूँ, मैं ये कहता हूँ, और वहां कोई बात सुनने को तैयार नहीं। निगाह मुबारक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दूर दराज बैठे हुए कबीले पर पड़ी, इतना दूर अलग थलग क्यों बैठा है। आप उसके पास पहुंचते, उसको अपना तारुफ करवाया, मैं अल्लाह का नबी, मैं ये कहता हूँ, मेरी ये दावत है। अल्लाह का करना माले गाँव वालों, उस कबीले ने सारी दावत हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी बात सुनी और उनको बात अच्छी लगी, कहने लगे आप यहाँ तशरीफ रखे, अभी हमारे कबीले का सरदार आता है, आप उसको ये दावत अपनी पेश करें, अगर वो आपकी दावत कबूल करे तो हम भी आपकी दावत कबूल करने को तैयार है। माले गाँव वालों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जैसे अंधेरे में एक उम्मीद की किरण नजर आ गई, आप बड़े खुश, चलो यहाँ तो कोई बात सुनने को तैयार नहीं, अरे कुछ लोग तो ऐसे मिले जिन्होंने मेरी बात को सुनी। अब सरदार के इंतजार में बैठ गए, थोड़ी देर में उस कबीले का सरदार पहुंचा,
और जो ही देखा उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कबीले के पास बैठा हुआ, मरता क्या ना करता, गुस्से की वजह से इसके चेहरे की रंगत बदल गई, गुस्से की वजह से इसके चेहरे का रंग बदल गया। ये बदबख्त पहले से अल्लाह के नबी को पहचानता था, कहने लगा इस आदमी को यहाँ किसने बिठाया, क्यों बैठा ये आदमी हमारे अपने आदमियों के पास। जब इसको पता चला कि इसके अपने कबीले ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ पना दिए, ये बदबख्त कहने लगा सरदार अगर मेरा कबीला इस आदमी को यहाँ अपने पास न बिठाता सबसे पहले मैं अपनी तलवार से इसकी गर्दन उड़ा देता। इसलिए कि मक्के में कोई घटिया और रजील किस्म का अगर कोई शख्स है नऊज़ु बिल्लाह तो वो ये है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मालिका हुआ तो एक उम्मीद की किरण बाकी थी उस पर भी पानी फिर गया। आप वहां से उठते हैं अपने उठने की नकेल पकेरी मुहार पकेरी उस पर बैठना चाह रहे थे, इस जालिम सरदार के हाथ में नेजा था नेजा, उस नेजे से इसने हुक्मे पास रास्ते से उठनी को चुभो या उठनी को नेजा चुभना था वो उछल पड़ी और हुक्मे पास रास्ते चारों खाने से इस बदबख्त के हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जमीन पर गिरा दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी हाल में दोबारा खड़े होते अपने ऊँटनी के मुहार पकड़ उसको आगे घसीटना चाह रहे थे। कौम ने देखा ओहो हमारे सरदार ने अच्छा खासा खेल तमाशा कर दिया, उसमें से बदबख्त आगे बढ़ा और आगे बढ़कर उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गिरेबान पकड़ा और गिरेबान पकड़कर आपके चेहरे मुबारक पर थूका। दूसरे बदबख्त ने मिट्टी उठाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरे मुबारक पर मिट्टी डाली और तीसरे बदबख्त ने आगे बढ़कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे कपड़े फाड़ दिए। कपड़े आकाए मदनी के मुद्दे हुए, चेहरा उबारा उठे, चेहरे पर थूका हुआ है। आपकी सबसे छोटी बेटी हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को पता चला मेरे अब्बू का मेरे अब्बा का मक्के में यह हाल हुआ, ये मासूम पानी का प्याला लिए अपने बाप के पास पहुंचती है, क्या देखती है बाप के चेहरे पर थूका हुआ है, बाप के सर पर मिट्टी पड़ी हुई है, कपड़े चारों तरफ से फटे हुए हैं। हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने बाप की शहादत को देखकर अपने बाप से चिपट गई, अपने बाप से लिपट गई और अपने मासूम हाथों से अपने बाप का चेहरा साफ कर दिए, अपने बाप की दाढ़ी की मिट्टी झाड़ दिए और कहती अब्बा आपके चेहरे पर किसने थूका है, अब्बा ये आपके कपड़े किसने फाड़े हैं, अब्बा ये मक्के वाले आपको क्यों मारते हैं, अब्बा ये आपको क्यों सताते हैं, अब्बा आपके सर पर मिट्टी किसने डाली है, अब्बा बोलते क्यों नहीं, अब्बा बताते क्यों नहीं, अब्बा आपने क्या किया इन मक्के वालों का जो आए थे आपको सताते हैं। बेटी को रोता हुआ देखकर बाप ने भी रोना शुरू कर दिया और बाप भी रोए जा रहे और बेटी भी रोई जा रही है। क्या मंजर होगा मालिका वालों, नबी रो रहा है, नबी की इज्जत के जिगर रो रही है। आखिर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के आंसू पोंछते हुए फरमाया बेटी ज़ैनब देख तू रो मत, बेटी तू अपने बाप का गम ना कर, बेटी तू अपने बाप की फिक्र ना कर, देख बेटी ज़ैनब मैं कसम खाकर कहता हूँ कि अल्लाह का लाया हुआ दीन एक ना एक दिन अल्लाह हर कच्चे पक्के मकान में दाखिल करके छोड़ेगा, बेटी को इज्जत से आता है तो इज्जत के साथ वरना इसको जलील होकर यही आना पड़ेगा। मुझे अर्ज करना है मेरे बुजुर्गों मालेगांव वालों हमारे बनने का पनपने का संवरने का सजने का संवरने का हिफाजत का रास्ता दीन है। सारे मसाइल का अल्लाह ने दीन और दीन की मेहनत को बनाया है। डंके की चोट पर ऐलान किया या अय्युहल लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, ओ मालेगांव वालों हमारे दीन का काम करोगे हमारी इज्जत की कसम तुम्हारी तर्ज बाजारी हम दूर करेंगे, तुम्हारी घर बैठी बेटी को इज्जत से ठिकाने लगाएंगे, तुम्हारे हालात को साजगार बनाएंगे, तुम्हारी डूबती नैया पार लगाएंगे। तो दूसरी जब अल्लाह फरमा रहे मालेगांव वालों जब हम अपनी मदद नुसरत के दरवाजे तुम पर खोल दे फिर दूसरा कौन माइकल आले जो खोले हुए हमारे दरवाजों को बंद कर सकता। हमारी तो सारी जरूरतें अल्लाह की जात से वाबस्ता है। इसके लिए हमारे इस पूरे मजमे से गुजारिश और दरखास्त है, ये तो दुआ की कबूलियत का वक्त है, खत्म कुरान के मौके पर दुआएं कबूल होती है। हम ये तय कर ले और अल्लाह से मना ले अल्लाह से मनाजात कर ले कि अल्लाह हमारे गांव वाले इस दावत की नकल हरकत को मौत तक अपनी जिंदगी का मकसद बनाए। अरे करोगे ना मेरे उर्दू, अरे भी करोगे ना इंशाल्लाह। और देखो आखिरी बात रोजी का मालिक तो अल्लाह है, कौन है रोजी का मालिक देखते नहीं हमारे मालेगांव के अंदर कितने अल्लाह के बंदे मजदूरी करते सुबह से लेकर शाम तक, वे पढ़े लिखे होते सिग्नेचर दस्तखत नहीं कर सकते लेकिन शाम को अल्लाह उनके मुकद्दर की दो रोटी दो बूटी उनको देता है। मेरे बुजुर्गों मालेगांव वालों हम तुम अल्लाह के दीन का काम करें और वो अल्लाह मेरे को और आपको भूखा मारे
यकीन मानिए अल्लाह की गैरत के खिलाफ है कि काली मिट्टी के काम करने वालों को अल्लाह रोजी पहुंचाए और हम सरकार मदीना का काम करके भूखे मरे, ये अकल में आने वाली बात नहीं। क्या दादा के पास तंगी भूखी कौम गिरी पड़ी कौम दांतों से पत्ते चाप कर पेटों पर पत्थर बांधती थी, लेकिन अल्लाह के दीन के काम को जिंदगी का मकसद बनाया। फरमाते थे अल्लाह की कसम जिन हाथों से दांतों से पत्ते चबाकर हमने पेटों पर पत्थर बांधे उन्हीं हाथों से हमने फौरों से सोना काट काट के तकसीम किया। फरमाते थे अपनी सिल्लत और गुर्बत को अल्लाह के दीन पर लगाया हमने, अल्लाह ने हमें ऐसी इज्जत अता फरमाई हम बकरियां नहीं चढ़ा सकते थे, अल्लाह ने मुल्कों की गवर्नरी हमारे कदमों में लाके डाल दी। और मालेगांव वालों एक बात तो अपने जहन नशीन कर लो अच्छी तरह, अल्लाह रब्बुल इज्जत दीन की बरकत से तो दुनिया दे देता है, अल्लाह पाक दीन की बरकत से तो दुनिया दे देता है, लेकिन दुनिया के चेहरे से किसी को दीन नहीं मिलता, ये समझ लो। दीन की बरकत से मिला जो भी मिला सहाबा को, इसलिए रोजी का मालिक अल्लाह है। एतमाद अल्लाह के दाद पर, भरोसा अल्लाह के दाद पर, अल्लाह ताला इस खत्म कुरान की मजलिस को कबूल फरमाए और हमारी जिंदगियों को भी कबूल फरमाए और हमारी जानों को भी कबूल फरमाए और हमारे मालों को भी कबूल फरमाए कि हर घर घर के अंदर अल्लाह हुफाज़ और उलमा का वजूद अता फरमाए। आपकी मेहनत है, उलमा किराम की मेहनत है, हमारे मालेगांव वालों की मेहनत है, मदारिस मकाती वालों की मेहनत है, और जब अल्लाह दुनियादार की मेहनत को जाहिर नहीं करता तो दीन के काम करने वाली मेहनत को अल्लाह कैसे जाहिर करे। अल्लाह इनको बहुत ज्यादा खैर अता फरमाए। देखिए जैसे शुरू में आपने किया ये सारे के सारी लिंक जो जुड़ी है वो दावत के रास्ते से जुड़ी है। जितना काम मजबूत होगा उतनी उम्मत दीन पर आएगी, जिससे मदारिस और मकातिब को भी पानी मिलेंगे, खानदानों को पानी मिलेगा, इससे दीगर जितने शोबे हैं दुनिया के अंदर आप देख रहे हैं उन सबको पानी मिलेगा इस दावत के रास्ते से। इसके लिए मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, इस वक्त में हमारे सामने मस्जिद के एतबार से छोटे छोटे इज्तिमा होने जा रहे हैं, इससे पहले भी दो मरतबा कर चुके, ये 18, 19 और 20 फरवरी से हर मस्जिद का अपना उमूमी इज्तिमा होगा और वहां से चार चार महीने की जमाते अल्लाह के वास्ते भी निकलेगी। मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, दीन अमानत है, अल्लाह ने मेरे को तुमको जवाब देना है, इसके लिए ये 18, 19, 20 फरवरी से आप हजार नियतें करें, अजाइम करें, इरादे करें कि इंशाअल्लाह हम 4 महीने इस 20 फरवरी से अल्लाह के रास्ते में निकलने को तैयार है। हमारे गांव वालों, अल्लाह तुम्हारी जानों में, मालों में, कारोबार में, हाल में, औलाद में, ईमान में, आमाल में, सब में बरकत अता फरमाए। अब जरा खड़े होकर फरमाओ 4 महीने कौन तैयार है 20 फरवरी से। نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم المشركين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا عذاب القبر وعذاب الحشر وعذاب الآخرة واحشرنا مع المتقين مع الأبرار اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا حلالا طيبا وشفاء من كل داء اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما مولا ہماری خطاؤں کو درگزر فرما اے اللہ لغزشیں کوتاہیاں سیاہکاریاں نافرمانیاں اے اللہ یقیناً ہم اللہ میں بھری ہوئی ہیں اے اللہ اس کا کوئی عذر ہمارے پاس نہیں ہے مولا تنہی تنافی کی ذات معاف کرنے والی ہے اے اللہ ہم تو اقراری مجرم ہیں اور حد کر دیا تھا گناہوں کے نہ کرنے کا اے اللہ وہ گناہ جو رات کے تنہائی اور اندھیروں میں اس کو بھی معاف
माफ फरमा, जो गुनाह दिन के उजाले में थे उसको भी माफ फरमा। अल्लाह छोटे बड़े जौन से नौयत के जितने हमसे गुनाह हुए हैं मौला, हमको इतरानी मुजरिम बनकर हाजिर हुए हैं, अल्लाह जिंदगी भर के गुनाहों को माफ फरमा। लिखा हुआ फरिश्तों को बुलाने के फैसले फरमा, अमल नामे में से गुनाहों के मिटाने के फैसले फरमा। अल्लाह मौत से पहले पहले सच्ची पक्की तैयारी की तौफीक नसीब फरमा, तौबा की तौफीक नसीब फरमा। और जब हमारे दुनिया से जाने का वक्त आए, अल्लाह हम सब का पूरी उम्मत का अपने अपने वक्तों पर ईमान पर खात्मा फरमा, कलमे वाली मौत नसीब फरमा, अपने रास्ते की मौत नसीब फरमा, मदीने पाक की मौत नसीब फरमा, तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों तले जन्नतुल बकी में दफन होना नसीब फरमा। मौला दुनिया और आखिरत में हमारा बेड़ा पार कर दे। अल्लाह हम अच्छे नहीं है तो कच्चा बना दे। मौला हमारे मसाइल को हल फरमा, हमारी जरूरतों को पूरा फरमा, हमारे परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह रोजी रोजगार में बरकत नसीब फरमा, कर्जों के बोझ को हल्का कर दे, औलाद को नेक और साले बना, जो भी औलाद उन्हें नेक और साले औलाद अता फरमा, जिन घरों में बिन बियाई जोड़े बैठे उनके जोड़ के मुनासिब रिश्ते उन्हें मरहमत फरमा। अल्लाह उम्मत की जान की हिफाजत फरमा, वाल की हिफाजत फरमा, इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमा, ईमान और इस्लाम की हिफाजत फरमा। अल्लाह होने वाले खत्म कुरान की इस मजलिस को कबूल फरमा, अल्लाह इन मासूम बच्चों को कबूल फरमा, अल्लाह इनके पढ़ने पढ़ाने वालों को कबूल फरमा। अल्लाह इस मदरसे में जिन्होंने जिस लाइन से ताउन किया, अल्लाह तो इनका दीन बना, इनकी दुनिया बना, इनकी आकिबत बना, इनके आखिरत बना, इनके नजात के फैसले फरमा। अल्लाह आलम में जितने मकातिब कुरानिया मदारी से दीनिया और अल्लाह मकातिब चल रहे हैं, जितने दीनी इदारे चल रहे हैं मौला, सबकी तो हिफाजत फरमा, सबको तरक्की नसीब फरमा, दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमा। खुसूसन इरादे के इदारे के फैस को अल्लाह क़यामत तक जारी और सारी फरमा, पढ़ने पढ़ाने वालों में इख़लास और इनायत पैदा फरमा। अल्लाह मदारिस की हिफाजत फरमा, मकातिब की हिफाजत फरमा, खानकाहों की हिफाजत फरमा, अल्लाह तमाम दीनी तहरीकों की हिफाजत फरमा, अल्लाह दावत के मराकिज की हिफाजत फरमा, दावत के काम की हिफाजत फरमा, काम के ठिए ठिकानों की हिफाजत फरमा, काम करने वालों की हिफाजत फरमा, अल्लाह क़ुलूब की इज्तिमाईयत नसीब फरमा, काम को लेकर चलने वाला मुखलिस अल्लाह मरहमत फरमा, काम की जड़ों को बुनियादों को मजबूत फरमा। अल्लाह खैर की राहें खोल दे, चलो फितनों के दरवाजे को बंद फरमा, जिन्नत रसवाई के दरवाजों को बंद फरमा, परेशानी के दरवाजों को बंद फरमा। अल्लाह मालेगांव के बच्चे बच्चे को हिदायत नसीब फरमा और इसको जरिया और सबब बनाकर सारे आदम के इंसानों के लिए हिदायत के दरवाजे खोल दे। ज़रारत और गुमराही के दरवाजों को बंद फरमा, तबाही और बर्बादी के दरवाजों को बंद फरमा। अल्लाह सदियां गुजर गई, ये उम्मत अग्यार के चुंगल में फंसी हुई है, अल्लाह इसका कोई पुरस्कार हाल नहीं है मौला। इस उम्मत की जान माल इज्जत आबरू ईमान इस्लाम की हिफाजत फरमा। अल्लाह दीन के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ होने वाले हर एजेंडे को, हर मशवरे को, हर स्कीम को, हर नीति को नाकाम बनाने के फैसले फरमा। अल्लाह बातिल अजाइब को मलियाबेद फरमा, अल्लाह बातिल की आवाज उखेड़ दे मौला, अल्लाह जालिम को जुल्म से सच्ची पक्की तौबा की तौफीक अता फरमा, और जालिम अगर तौबा के लायक है तो इस जमीन से पाक करने के फैसले फरमा। अल्लाह अपना फजल अपने करम अपनी गैबी ताई शामिल हाल फरमा, होने वाली खत्म कुरान की मजलिस को कबूल फरमा, आने वालों को कबूल फरमा, कहने सुनने वालों को कबूल फरमा, खिदमत करने वालों को कबूल फरमा, हाथ बताने वालों को कबूल फरमा, इस इदारे के फैस को क़यामत तक जारी और सारी फरमा, सारे इदारों की तो हिफाजत फरमा, अपू का आफियत का युसर का मामला फरमा। अल्लाह तो हम सब की मफ़िरत फरमा, हमारे माँ बाप की मफ़िरत फरमा, हमारे रिश्तेदारों की मफ़िरत फरमा, अल्लाह पूरी उम्मत की मफ़िरत फरमा। अल्लाह उठे हुए हाथों की तो लाज रखने मौला, कितने यहाँ बूढ़े घंटों से बैठे हुए मौला, कितनी माएँ घंटों से बैठी हुई है जिनकी हड्डियाँ जल चुकी है मौला, जिनकी आंखों की बीनाई कमजोर हो चुकी है, और आज वो बूढ़िया और आज वो बूढ़े अल्लाह तेरे सामने हाथ फैलाकर तुझसे हिदायत की भीख मांग रहे हैं, तुझसे मफ़िरत का सवाल कर रहे हैं। अल्लाह तू तो बूढ़ों से हया फरमाता है और बूढ़ों के हाथ खाली लौटाते हुए तुझे हया आती है। अल्लाह उठे हुए बूढ़े हाथों की तू लाज रख दे। अल्लाह यहाँ कितने जवान बैठे हैं जिनकी इबादत पर तू रश्क फरमाता है और वो भी तुझसे मफ़िरत का सवाल कर रहे हैं मौला। और अल्लाह इस मजमे में वो मासूम बच्चे भी हैं,
जिनके अपार लाने में कोई गुना नहीं और वो मासूम तेरे सामने हाथ फैला कर तुझसे हिदायत का सवाल कर रहे हैं मौला। इन उगर में मासूम हाथों की तू दाग रख रहे अल्लाह, ये सारा माने गाँव का मजमा अगर किसी सखी के दरवाजे पर चला जाता और उससे दो पैसे की भीख मांगता अल्लाह, वो सखी कभी उनको खाली हाथ ना लौटता था। अल्लाह आप तो सखियों के सखी हैं, आप तो दाताओं के दाता है, अल्लाह आप तो करीबों के करीब है। अल्लाह दुनिया वाले मांगने से नाराज हो जाते हैं और आप वो दाता है, अगर आपसे कोई ना मांगे तो आप नाराज होते हैं। अल्लाह इन माँ बहनों में, इन बड़ों में, छोटों में, इन जवानों में, बूढ़ों में अल्लाह किसकी हाजत क्या है और किसकी जरूरत क्या है मौला तो खूब जानता है। अपने के बंदे और बंदी की जायज हाजत को पूरा करना अल्लाह, किसी को किसी का मोहताज ना बना, अपने सामने हाथ फैलाने वाला बना दे अल्लाह। हमारी सारी जरूरतों को गरीबी खजाने से पूरा करने के फैसले फरमा अल्लाह। हरमैन शरीफैन की हिफाजत फरमा, हरमैन शरीफैन के अस्मत और वकार को बढ़ाने के फैसले फरमा अल्लाह। अपने नबी सलासन के कमरे अतर पर बेहिसाब रहमतों के दरवाजे खोल दे, अपने दरबार के, अपने महबूब के दरबार की हर ईमान वाले को बार बार हाजी की तौफीक नसीब फरमा अल्लाह। तेरे जिन बंदों ने हमसे दुआओं के लिए कहा है या लिखा है या मुतवक्के थे और कह नहीं चाहते थे, कह नहीं पाए हैं अल्लाह, सब की जायज मुरादों को पूरा फरमा। जो मांगा है अता फरमा, जो मांगने से रह गया वो भी अता फरमा अल्लाह। अपनी फजल से, अपने करम से और अपने हबीब अलैहिस्सलाम की बरकत से हमारी दुआओं को कबूल फरमा। वो सल्लल्लाहु तआला अला सैयदिल खल्की मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।